तीन दिन तो हो गए, बरसा तो रुकी नहीं रही है, और आगे भी रुकने के कोई आसाथ नहीं दिख रहे है, तो क्या हुआ, तुम्हारा काम बंदुआ है न, मैं तो अभी भी लोगों के घर जाडू कोचा करने जाती ही हूँ, मेरे बगार से कुछ दिन दो निकली राम राम राम, ऐसी अशुब बाते क्यों करते हो, अरे ऐसा कुछ नहीं होने वाला, ये जोपड़ी ही तो हमारा सब कुछ है, अगर यही नहीं रही तो हम जाएंगे कहा, ठीक है जानकी, जब तुम्हारी पगार मिल जाएगी, तो कुछ पैसे बजाकर जोपड़ी के छप रहने दो जानकी, तुम आज काम पर मत जाओ, ऐसे पानी से निकल कर जाओगी और भीमार पढ़ गई तो लेने के देने पर जाएंगे, लेकिन अगर नहीं गई तो मालकिन लोग नाराज हो जाएंगे, आप जानते हैं बड़ी मुश्किल से एक दिन की चुटी भी नहीं द पर जानकी बढ़ जाओगी और तीन दिन के बाद जैसे ही जानकी काम पर पहुंचती है, आँठी तुम जानती भी हो, तीन दिन से कितनी परिशानी हो रही है मुझे, सारा काम मुझे खोटा ना पढ़ा, माफ करती जी मालकिन जी, पर मैं क्या करती, आने के लिए रास्ता ह जानकी देख, अगर अगली बार ऐसा किया ना तो फिर काम से हमेशा के लिए छुटी, अरना नामाल की नैसा मत कीजिए, बारिश के वज़े से मेरे पती की मज़दी भी छुट गई है, बड़ी पुश्कर से घर में दोगत खानी की रोटी का जुगार हो बाता है, आप मु अरे क्या बताया बया, अपने बस्ति के बार एक पूल तूट गया है, और बहाँ पर एक कार फसी है, थोड़ी देर में आगर किसे नहीं बचाया ना तो वो कार पानी में बया जाएगी, यह क्या क्या रही हो बिया, कार के अंदर कोई है क्या, हाँ कोई आरत बैटी है, बह अर यह तो मेरी मालकीन है, जिन्ति यहां में काम करने जाती हूँ, अर मैडम जी, आप डरियेगा मत, आपको कुछ नहीं होगा, आपकी गाडी को भी में रसी से बान दिया है, थोड़ी देर में पानी का बहाँ कम हो जाएगा, फिर आम आपकी कार को भी बहार निकाल जानकी मेरी ही पत्मी है, आपके यहां काम करती है ना, लेकिन में साब आप यहां पानी में कैसे फच गई, अब क्या बताओं, मैं अपनी सहर्यों के साथ पेक्निक पर गई थी, वहीं से लाट रही थी, अचानक पानी का बहाँ तेज हो गया और मेरी गाडी फच गई, और कोई बात ने मालकिन, आपके जान बचाना तो हमारा धरम था, देखो जानकी, तुम्हारी जोपडी में जो भी नुकसान हुआ है, उसके लिए मैं तुम्हारे पतीने मेरी जान बचाई है, और आज के बाद मैं तुम्हें कभी भी नौकरी से निकालने की ध्धम की नहीं द झालने की तुम्हारे पतीने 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 की तुम्हारे पतीन झाल झाल